हेलो गौरव सर, हेलो हेलो हेलो। हाँ, इज दैट स्क्रीन विजिबल? हेलो हेलो यस गौरव सर, हेलो यस सर, यू आर ऑडिबल सर। हेलो हेलो राजेश, इज द स्क्रीन इज विजिबल? स्क्रीन इज विजिबल बट ही इज नॉट ऑडिबल। हेलो टू फाइंड द डायरेक्शन ऑफ करंट एंड इट्स मैग्नीट्यूड इट हैज स्मॉल रेजिस्टेंस एंड कनेक्टेड इन सीरीज अ गैलोमीटर कैन डिटेक्ट ओनली स्मॉल करंट डस टू मेजर लार्ज करंट इट इज कन्वर्टेड इनटू एन एमीटर इट कैन बी कन्वर्टेड इनटू एन एमीटर बाय कनेक्टिंग अ लो रेजिस्टेंस कॉल्ड शंट रेजिस्टेंस एंड इज पैरेलल टू द गैल्वेनोमीटर अ गैल्वेनोमीटर इज अ डिवाइस यूज्ड टू डिटेक्ट फीबल इलेक्ट्रिक करंट इन अ सर्किट It has a coil or suspended between concave pole faces of a strong laminated horseshoe magnet. When an electric current passes through the coil, it deflects. The deflection is proportional to the current passed. The galvanometer coil has a moderator distance about 100 ohms and the galvanometer itself has a small Ma'am, next hello ammeter an ammeter is a measuring device used to measure the electric current in a circuit at the heart of the most analog meters is a galvanometer an instrument that measures current flowing using the movement or deflection of a needle, the needle deflection is produced by magnetic force acting on a current carrying wire. It is a low resistance galvanometer used to measure current in a circuit. The current to be measured must pass through it, hence it is connected in series combination. An ideal emitter should have zero resistance, but practically the emitter has small internal resistance. For measuring range of the emitter depends on the value of resistance. The emitter is connected in series with the circuit so that the whole electrons of measured current pass through the emitter. The power loss occurs in emitter because of the measured current and their internal resistance. The emitter circuit has low resistance so that the small voltage drop occurs in the circuit. Next, voltmeter. A voltmeter is an instrument that measures the difference in electrical potential between two points in an electrical circuit. It is a high resistance galvanometer used to measure potential difference between two points. It is connected across the component since potential difference across which is measured. It is parallel to the component. An ideal voltmeter must have infinite resistance. An analog voltmeter moves a pointer across a scale in proportion to the circuit voltage. A digital voltmeter provides a numerical display. Any measurement that can be converted to voltage can be displayed on a meter that is properly calibrated. Such measurement include pressure, temperature, and flow. In order to for a voltmeter to measure a device voltage, it can be connected in parallel to the device. This is necessary because the object is parallel experience of the same potential difference. The instrument that measures the voltage or potential difference in volt is known as the voltmeter. It works on the principle of the torque is generated by the current which includes because of measured voltage and this torque deflects the pointer of the instrument. Next. डियर स्टूडेंट्स, आप ये जो कर रहे हैं ना बीच में, ये मत करिए आप लोग।
बच्चों आप ये जो लाइनिंग वगैरह कर रहे हैं इस टाइप की छोटी हरकतें मत करो बच्चे, ये इसको हट, ये मत करिए आप लोग। प्लीज सर कंटिन्यू। हाँ सर, कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर टू इनटू एमीटर, कोई भी अगर हम किसी भी गैल्वेनोमीटर को, गैल्वेनोमीटर इज अ वेरी सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट टू डिटेक्ट द करंट, इट कैन इजीली कन्वर्टेड इनटू एमीटर और वोल्टमीटर। अब हम किसी भी गैल्वेनोमीटर को एमीटर में हम कैसे चेंज करते हैं, तो सबसे पहले जो हमारा एमीटर इज एन इंस्ट्रूमेंट यूज टू मीजर करेंट फ्लोइंग इन द इलेक्ट्रिकल सर्किट, द एमीटर मस्ट ऑफर लो रेजिस्टेंस सच दैट it will not change the circuit passing through it, so emitter is connected in series to measure the circuit current. A galvanometer is converted into an emitter by connecting a low resistance in parallel with the galvanometer. This low resistance is called shunt resistance. The scale is now calibrated in ampere and the range of emitter depends on the values of the shunt resistance. ye jo hamara figure hai, हेलो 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 जी सर। हाँ मैम, नेक्स्ट। ये जो हमारा फिगर है, ये हमारा एक किसी भी, जब हम किसी भी गैल्वेनोमीटर को अगर हम एमीटर में कन्वर्ट करते हैं, तो सबसे पहले जो हमने एक सर्किट बनाया है, इस सर्किट में हमने एक गैल्वेनोमीटर लिया है, गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में हमने लगाया है शंट रेजिस्टेंस, और ये जो हमारा पाथ, यहाँ से जब हमारी आई करंट फ्लो होती है तो गैल्वेनोमीटर में हमारी जो करंट जाती है वो आई जी करंट जाती है, और संट से जो हमारी करंट जाएगी वो जाएगी आई माइनस आई जी। लेकिन जो दो पाथ बन रहे हैं, एक बन रहा है ए ई पाथ और दूसरा बन रहा है सी डी पाथ, तो दोनों पाथों का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो क्या होगा, आपका सेम होगा। तो इसके थ्रू हम क्या निकाल सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा आई माइनस आई जी इंटू एस इक्वल टू आई जी इंटू जी। तो हम निकाल सकते हैं वहां से संट रेजिस्टेंस, लेट आई बी द करंट पासिंग थ्रू द कॉइल पासिंग थ्रू द सर्किट एज शोन इन फिगर। When current I reach the junction at point A, it divides into two components. Let IG be the current passing through the galvanometer of resistance RG through the path of AGE, and the remaining current I minus IG passes through the path ACDE through the shunt resistance S. The value of shunt resistance is to adjusted that the current IG produce the full scale deflection in the, ma'am next kariye, in the galvanometer. The potential difference galvanometer is same as the potential difference across shunt resistance. जो हमारा गैल्वेनोमीटर का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा और जो शंट रेजिस्टेंस का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो दोनों क्या रहेंगे, आपके सेम रहेंगे। उसके अकॉर्डिंग हम क्या निकाल सकते हैं, यहाँ से शंट रेजिस्टेंस निकाल, शंट रेजिस्टेंस की वैल्यू जो हो जाएगी हमारी, वो हो जाएगी एस इक्वल टू आई जी आई माइनस आई जी इंटू आर जी, और आई जी इक्वल टू हो जाएगा एस अपॉन एस प्लस आर जी इंटू आई, और जो आई जी करेंट होगी वो किसके प्रोपोर्शनल होगी, करेंट दिस इज प्रोपोर्शनल टू आई। सिंस द डिफ्लेक्शन ऑफ इन द गैल्वेनोमीटर इज प्रोपोर्शनल टू द करेंट पासिंग थ्रू इट, और जो ये डिफ्लेक्शन होगा, डिफ्लेक्शन जो होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, करंट के। थीटा इज प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा हमारा, IG and theta is proportional to I. So the deflection in the galvanometer measures the current I passing through the circuit emitter. Shunt resistance is connected in parallel to galvanometer. Therefore, resistance of emitter can be determined by computing the effective resistance, which is 1 upon R effective equal to 1 upon RG plus 1 upon RS, and this is R effective. Since the shunt resistance is very low resistance and the ratio S upon RG, जो ये S upon RG का ratio होगा वो क्या होगा हमारा, small होगा। This means RG is also small, the resistance offered by the emitter is small. So when emitter connected in series, the emitter will not change the resistance appreciably and also the current in the circuit. For ideal emitter, next करिए, for ideal emitter the resistance must be equal to zero, hence the reading in emitter is always lesser than the actual current in the circuit.
let I ideal be the current measured from ideal emitter and I actual be the actual current measured in the circuit by the emitter, then the percentage error in the measuring a current through an emitter is delta I upon I into 100 equal to I ideal minus I actual upon I ideal into 100%. This is the percentage error is measuring a current through an emitter is this value. And this is the key point for converted a galvanometer into a voltmeter. An emitter is a low resistance instrument and it is always connected in series to the circuit. An ideal emitter has zero resistance. In order to increase the range of emitter n times, the value of shunt resistance to be connected in parallel and is S equal to G upon N minus 1. Next. Conversion of galvanometer to emitter. This is the circuit for conversion of galvanometer to emitter. So, सबसे पहले हम क्या करेंगे? Galvanometer can be converted into emitter by shunting it with a very small resistance. Potential difference across the galvanometer and shunt resistance are equal, which means I minus Ig into S equal to Ig into G and S equal to Ig into G upon I minus Ig, and this is the value of the shunt resistance. Conversion of galvanometer to a voltmeter. Galvanometer can be converted into voltmeter by connecting with a very high resistance. Potential difference across the given load resistance is the sum of potential difference across galvanometer and potential difference across the high resistance, and the value of total volt potential difference V equal to Ig G plus R, and R the value of resistance is V upon Ig minus G. Next. Then the resistance of a galvanometer by half deflection method. The resistance of galvanometer by half deflection method is G equal to R dot S minus upon R minus S, where R is the resistance connected in series with the galvanometer and S is the shunt resistance. The figure of merit K equal to हो जाएगा हमारा, this is E upon R plus G into small n, where capital E is the EMF of the cell and N is the deflection produced with resistance R. The maximum current passed through the galvanometer Ig equal to capital N into K, where capital N is the number of divisions on the galvanometer scale on the either side is zero. And this is the circuit of resistance of a galvanometer by a half deflection method. This is the battery, this is the key, this is the resistance box, and this is the galvanometer, and this is the shunt resistance, and this is the key. And this is the circuit of the figure of merit. Next. Procedure of resistance of a galvanometer by half deflection method. Make the connection as shown in a circuit diagram. All the flux of the resistance boxes are tied. Take out the high resistance from the resistance box R and insert the key K1 only. Adjust the value of R so that the deflection is maximum. Note the deflection. Insert the key K2 also, and without changing the values of R, adjust the values of S such that deflection in the galvanometer reduces exactly half the value obtained previously. Note the value of the resistance S for different values of R, adjust S every time, and note the deflection. Then the practical conversion of galvanometer into emitter. Our aim is to convert a Western galvanometer into an emitter of a given range. अब हम जब किसी भी वेस्टर्न गैल्वेनोमीटर को एमिटर में चेंज करते हैं तो जो हमारा रेंज है वो कितना है आपका 150 मिली एम्पियर है.
अब वो जो हम 150 मिली एम्पियर में कोई भी हमारा जो वेस्टर्न कैनोमीटर होता है वो किसमें हो जाता है, एमीटर में क्या हो जाता है, हमारा चेंज हो जाता है। तो उसके इस प्रैक्टिकल में जो हमको प्रैक्टिकल के लिए जो हम एपरेटस यूज होते हैं इसमें क्या होता है, हमारा एक वेस्टर्न गैल्वेनोमीटर होता है, एक बैटरी होता है, एक हाई रेजिस्टेंस बॉक्स होता है, एक एमीटर होता है ऑफ द सेम रेंज एज गिवन ऑफ फॉर कन्वर्जन, एक होता है हमारा प्लग की और दूसरा होता है हमारा रेजिस्टेंस वायर। और यहाँ पर जो हम रेजिस्टेंस वायर ले रहे हैं वो रेजिस्टेंस वायर ले रहे हैं हम कॉन्स्टेंट अंगर। अब इसमें जो फॉर्मूला यूज होता है द शंट रेजिस्टेंस एज रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट द गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर इज गिवन बाई एस इक्वल टू आईजी इनटू जी अपॉन आई माइनस आईजी, वेयर आईजी इज द मैक्सिमम करंट दैट पासेस थ्रू द गैल्वेनोमीटर फॉर फुल स्केल डिफ्लेक्शन। जब हमारा गैल्वेनोमीटर फुल स्केल डिफ्लेक्शन देगा तो जो ये आईजी है ये क्या है, आपकी मैक्सिमम करंट है that passes through the galvanometer for full scale deflection. उसके बाद जो capital I है वो है आपका this is range of the emitter in which the galvanometer is to be converted. और जो capital G है वो है आपका galvanometer resistance. The value of IG, जो value of IG हमारी होती है वो कैसे define होती है, IG equal to होता है CS into N, जहां पर जो capital N है वो है आपका टोटल नंबर ऑफ डिविजन ऑन द स्केल ऑफ द गैल्वेनोमीटर ऑन वन साइड ऑफ द जीरो ऑफ स्केल। और सी एस को हम बोलते हैं दिस इज नोन एज करंट सेंसिटिविटी और फिगर ऑफ मेरिट। और करंट सेंसिटिविटी और फिगर ऑफ मेरिट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी एस इक्वल टू ई अपॉन स्मॉल एन इंटू आर प्लस जी। एंड जो फिगर ऑफ मेरिट या करंट सेंसिटिविटी होती है वो होती है द करंट रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस अ डिफ्लेक्शन ऑफ वन डिवीजन इन द स्केल ऑफ द गैल्वेनोमीटर इज नोन एज द फिगर ऑफ मेरिट ऑफ द गैल्वेनोमीटर। जहां पर जो कैपिटल ई होता है इसको हम बोलते हैं दिस इज ई एम एफ ऑफ द सेल। आर जो होता है रेजिस्टेंस इंट्रोड्यूस इन अ रेजिस्टेंस बॉक्स इन द सर्किट ऑफ द गैल्वेनोमीटर। और जो स्मॉल एन होता है वो होता है डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर ऑन इंट्रोड्यूसिंग आर इन अ गैल्वेनोमीटर सर्किट। अब नेक्स्ट हमारा आता है दिस इज जो नेक्स्ट में हमारा जो है गैल्वेनोमीटर रेजिस्टेंस जो जी हमारा है वो हमारा क्या है गैल्वेनोमीटर रेजिस्टेंस है। अब ये जो हमारा सर्किट है इस सर्किट के थ्रू हम किसी भी वेस्टर्न गैल्वेनोमीटर को एमीटर में हम कैसे चेंज कर सकते हैं। जैसे थोड़ी देर पहले मैंने आपको ये फिगर बताया है ये हमारा गैल्वेनोमीटर है इसके पैरेलल में हमने क्या लगा रखा है शंट रेजिस्टेंस लगा रखा है। अगर इस सर्किट में हमारी आई करंट फ्लो होती है तो इस जंक्शन में करंट जो जाएगी आई जी जाएगी और इस जंक्शन में जो करंट जो हमारी डिवाइड हो जाएगी वो करंट हो जाएगी आई माइनस आई जी। जो पोटेंशियल होगा वो गैल्वेनोमीटर का वो पोटेंशियल किसके इक्वल हो जाएगा आपके डिफरेंस और इसका पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा इक्वल हो जाएगा देन आई जी जी इक्वल टू हो जाएगा हमारा आई माइनस आई जी इंटू एस। तो S इक्वल टू हो जाएगा हमारा IG into G अपॉन I माइनस IG। दिस इज द वैल्यू ऑफ द शंट रेजिस्टेंस। अब हम हाफ डिफ्लेक्शन मेथड जो है हमारा हाफ डिफ्लेक्शन मेथड में सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है एक बैटरी और यहाँ पर हमने लिए है एक की और जो ये की है ये हमारा K1 है। इसके बाद हमने यहाँ पर लगाया है एक रेजिस्टेंस बॉक्स। उसके बाद इस रेजिस्टेंस बॉक्स को हमने किसमें जोड़ा है गैल्वेनोमीटर में जोड़ा है। फिर एक गैल्वेनोमीटर से हमने क्या कर दिया है इसको फिर से एक इसको बैटरी में हमने इसको जोड़ दिया है और इसके पैरेलल में हमने एक K2 की लगाई है जोड़ा है। तो सबसे पहले हम हाफ डिफ्लेक्शन मेथड में सबसे पहले हम क्या निकालेंगे इसमें IG निकालेंगे। तो IG निकालने के लिए सबसे पहले जब हम जो ये K1 वाला की जो हमारा K1 की है इस K1 की को क्या करोगे आप क्लोज करोगे। जब ये क्लोज करेगा तो K2 की क्या होगा हमारा ओपन होगा। जब K2 की हमारा ओपन होगा तब जब जो करंट होगी ये करंट हमारी केवल इस सर्किट में प्रोड्यूस होगी। तो इस सर्किट में जो हमारी मैक्सिमम करंट हो जाएगी वो हो जाएगी IG इक्वल टू E अपॉन R प्लस जी। और उस कंडीशन में जो हमारा गैल्वेनोमीटर होगा वो क्या देगा आपका फुल डिफ्लेक्शन देगा। जब वो फुल डिफ्लेक्शन देगा तो उसके बाद हमको निकालनी है गैल्वेनोमीटर की रीडिंग। तो यहाँ से हम क्या करेंगे एक मैक्सिमम रेजिस्टेंस का गैल्वेनोमीटर हम निकालेंगे। जब हम यहाँ से मैक्सिमम गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन निकालेंगे
तो यहाँ से जो गैल्वेमीटर का डिफ्लेक्शन होगा वो अगेन कहाँ आ जाएगा, आपका जीरो में आ जाएगा। जब वो जीरो में आ जाएगा तो वो जो हमने मैक्सिमम रेजिस्टेंस निकाला है, तो वो जो हमने रेजिस्टेंस बॉक्स से मैक्सिमम रेजिस्टेंस निकाला है वो किसकी वैल्यू हो जाएगी, आपकी कैपिटल जी की। अब हमको निकालना है, दिस इज आर जी, निकालना हमको निकालना है अब आर। तो यहाँ से हम जब रेजिस्टेंस यहाँ से निकाल, जब यहाँ पर हम K2 में की लगाएंगे, जब हम K2 में की लगाएंगे तो की लगाने के बाद जो हमारा ये जो गैल्वेमीटर है इसमें क्या आना चाहिए, आपका हाफ डिफ्लेक्शन आना चाहिए। जब इसमें हाफ डिफ्लेक्शन आएगा तो रेजिस्टेंस बॉक्स 2 से हम क्या निकालेंगे, स्मॉल रेजिस्टेंस निकालेंगे। जब हम इसमें से स्मॉल रेजिस्टेंस निकालेंगे तो स्मॉल रेजिस्टेंस से निकालने के बाद, स्मॉल रेजिस्टेंस जब हम इसमें से निकालेंगे तो स्मॉल से रेजिस्टेंस निकालने के बाद हमारी वैल्यू किसकी हो जाएगी, वो जी की हो जाए, वो आर की वैल्यू हो जाएगी। तो हम उससे क्या निकाल देंगे, एंड ईएमएफ ऑफ द सेल, जो ईएमएफ ऑफ द सेल है हमारा वो है आपका 2 वोल्ट। यहाँ पर जो हमने ईएमएफ ऑफ द सेल लिया है, मैम थोड़ा ऊपर करिए, ऊपर ही करिए, ईएमएफ ऑफ द सेल है वो है आपका, दिस इज 2। जो हमने यहाँ पर ईएमएफ लिया है उसकी जो वैल्यू आईजी निकालेंगे तो आईजी इक्वल टू हो जाएगा हमारा ई अपॉन आर प्लस जी। तो हमने यहाँ से क्या निकाल दिया, आईजी निकाल दिया। अब हमको निकालना है संट रेजिस्टेंस ऑफ अ वायर, तो संट रेजिस्टेंस ऑफ अ वायर इक्वल टू हो जाएगा आई जी इंटू जी अपॉन आई माइनस आई जी। तो वहां से हम क्या निकालेंगे, दिस इज संट, ये हम एस की वैल्यू निकालेंगे। उसके बाद हमको निकालनी है लेंथ ऑफ द वायर, और यहाँ पर जो हम वायर ले रहे हैं, हम कौन सा वायर ले रहे हैं, कॉन्स्टेटन का वायर ले रहे हैं। तो द लेंथ, और हमको जो नोन है द लेंथ ऑफ द वायर कॉन्स्टेटन फॉर पर यूनिट रेजिस्टेंस, उसकी वैल्यू आपको दी है 20 सेंटीमीटर पर ओम। जो लेंथ ऑफ द वायर कॉन्स्टेटन पर यूनिट रेजिस्टेंस दिया है 20 सेंटीमीटर पर ओम। तो टोटल, जब हमको टोटल लेंथ ऑफ द संटेड वायर निकालना है तो उसमें क्या निकालेंगे, हम जो संट रेजिस्टेंस है और जो लेंथ ऑफ द वायर है उसको जब हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हम क्या निकाल देंगे, लेंथ ऑफ द वायर। और जो ये प्रोसेस है, ये प्रोसेस किसका है, आपका हाफ डिफ्लेक्शन मेथड का। देन डिटरमाइन द गैल्वेमीटर रेजिस्टेंस जी, रेजिस्टेंस इंट्रोड्यूस इन अ बॉक्स फॉर आर ओम से, यहाँ पर हम क्या निकाल देंगे, यहाँ से रेजिस्टेंस, मैक्सिमम रेजिस्टेंस निकाल देंगे। और डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर, यहाँ पर जो डिफ्लेक्शन होगा वो मैक्सिमम होगा, यहाँ पर जो गैल्वेमीटर कितना होगा आपका 30 होगा। तो फिगर ऑफ मेरिट जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा सी एस इक्वल टू आई जी अपॉन एन, और यहाँ से आई जी इक्वल टू हो जाएगा सी एस एन। तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं, मैक्सिमम करंट निकाल सकते हैं। नेक्स्ट, कैलिब्रेशन ऑफ संटेड गैल्वेनोमीटर, तो यहाँ से ये हुआ आपका कैलिब्रेशन ऑफ संटेड कन्वर्टेड गैल्वेनोमीटर। यहाँ से हमने लिया है आपका एक रियोस्टेट लिया है, रियोस्टेट के बाद हमने इसमें एक बैटरी लगाई है, और बैटरी का जो कनेक्शन है हमने किसमें जोड़ा है, की में, और इसके, और इसमें क्या लगाया, हमने एक एमीटर लगाया है, और एमीटर में हमने क्या लगाया, एक गैल्वेनोमीटर लगाया, और गैल्वेनोमीटर को किससे जोड़ा है, हमने रियोस्टेट, रियोस्टेट से जोड़ा है, और गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में हमने क्या जोड़ा है, संट जोड़ा है। अब इसका जो प्रोसीडियर होता है वो क्या करेंगे, हम सेट अप द इलेक्ट्रिकल ऑफ आरएच द की एंड नोट डाउन द एमीटर एंड एमीटर एंड वोल्टमीटर रीडिंग को हम देख नोट कर लेंगे। उसके बाद कन्वर्ट द गैल्वेनोमीटर रीडिंग इनटू एमीटर एंड फाइंड द डिफरेंस बिटवीन द रीडिंग ऑफ द टू इंस्ट्रूमेंट, दिस इज जी एंड ए। चेंज द वैल्यू ऑफ आरएच, जब हम रियोस्टेट की वैल्यू चेंज करेंगे आरएच, एंड रिपीट द एबव प्रोसीडियर टिल द होल रेंज ऑफ द कन्वर्टेड गैल्वेनोमीटर इज कवर्ड। नेक्स्ट, दिस इज द ऑब्जर्वेशन and this is the graph for this is the graph between shunted galvanometer and ammeter I dash reading, and this is the result. The length of the shunted wire required to convert the given galvanometer into ammeter range is 0 to 150 milliampere. yahan par hum iski value nikalenge, aur iske baad last mein hamara aayega precautions and sources of error. to jo hamara accumulator and battery should be fully charged. Galvanometer and ammeter reading should initially be at zero mark. Ammeter used for calibration of shunted galvanometer should be nearly of same range while connecting. The shunt exact length should be connected in parallel to the
galvanometer. The resistance box used in determining the figure of merits would be of high resistance before putting the key. Galvanometer may be damaged. The galvanometer is an instrument used for detecting electric current. A galvanometer can be converted into an ammeter for measuring larger current by connecting a low resistance called shunt resistance in parallel to the galvanometer. Theory. Let G be the resistance of the galvanometer and IG be the current. For full-scale deflection in the galvanometer, the value of the shunt resistance S required to convert the galvanometer into an ammeter to measure a current of I ampere is S is equal to IG into G divided by I minus IG. Let L be the length of the resistance wire required for a resistance of S ohm. Then L is equal to pi R square S divided by rho, where R is the radius of the wire and rho is the resistivity of the material of the wire. Here, we are converting the given galvanometer of known resistance or figure of merit into an ammeter of desired range. Materials required: galvanometer, cell, rheostat, ammeter of desired range, resistance wire, key, screw gauge. Procedure. The shunt resistance required to convert the galvanometer into ammeter of range I is calculated using the formula S is equal to IG into G divided by I minus IG. G is the resistance of the galvanometer, I is the range of desired ammeter, IG is equal to NK, the current required for full-scale deflection in the galvanometer, where N is the total number of divisions in the galvanometer, K is the figure of merit of the galvanometer. Then, the length of the wire required for shunt can be calculated using the formula. L is equal to pi R square S divided by rho, where rho is the resistivity of material of the wire. R is the radius of the wire, which can be measured using a screw gauge. Cut the resistance wire at a length of L plus 2 centimeters. Make two marks near the ends of the wire so that the distance between the marks is exactly L centimeter. The wire is now connected to the terminals of the galvanometer so that the marks are just outside the terminals of the galvanometer. The galvanometer with the shunt connected across its terminals is the converted ammeter of the desired range. Connections are made as shown in the circuit diagram. The galvanometer with shunt resistance is connected in series to a battery through an ammeter, key and rheostat. Insert the key. Adjust the rheostat and set the current reading L of the given ammeter at a particular value. The reading of the galvanometer IG dash is noted. Now, the current through the converted ammeter is calculated using the relation I dash is equal to IG dash into G plus S divided by S. The error of the converted ammeter is calculated as I minus I dash. Repeat the experiment by changing the rheostat resistance. A graph can be drawn with I minus I dash along y-axis and I dash along x-axis. This is called the correction graph. Thus, the converted ammeter is verified with an ammeter of the same range and a correction graph is obtained. Sir, hello. Hello.
I is calculated using the formula G divided by meter. G is where N is, then the length can be R square entity of material measured using meters, meter, meter. Terminals is the circuit diagram. Resistance is connected in series to. ये सबसे पहले हमने यहाँ पर एक एक्यूमुलेटर लिया है. ये एक्यूमुलेटर में जो हमारा जो वोल्टेज है वो मैक्सिमम जो वोल्टेज है 2 वोल्ट है. फिर इस एक्यूमुलेटर को हमने किससे जोड़ा है, आपका एक की से जोड़ा है. और की के बाद इसको बोलते हैं हम वन वे की. और वन वे की के बाद हमने क्या लगा रहा है यहाँ पर, सबसे पहले हमने एमीटर में जोड़ा है. एमीटर के बाद हमने इसको किसमें जोड़ा है, गैल्वेनोमीटर में जोड़ा है. फिर गैल्वेनोमीटर को हमने कहाँ जोड़ा है, शंट में जोड़ा है. अब सबसे पहले जब हम यहाँ से क्या करेंगे, आप जो हमारा रियोस्टेट है, जब हम रियोस्टेट की वैल्यू बढ़ाएंगे तो हमारा जो गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन के साथ साथ क्या करेगा, एमीटर भी हमारा क्या करेगा, डिफ्लेक्शन देगा. और इस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में क्या लगा रखा हमने, एक संट रेजिस्टेंस लगा रखा है. तो जो जब ये संट जब ये यहाँ से वैल्यू जब हम रियोस्टेट से गैल्वेनोमीटर की वैल्यू बढ़ाएंगे, जब हमारे यहाँ पर इस जी की वैल्यू बढ़ेगी तो हमारी आई की भी वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ते जाएगी. तो एक कंडीशन बात क्या होगा, जब हमारा गैल्वेनोमीटर बढ़ते जाएगा तो हमारा जो करंट है, करंट भी क्या हो जाएगा हमारा यहाँ से करंट भी बढ़ते जाएगा. फिर करंट हमारी क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी. व्हेन वी प्लॉट द ग्राफ बिटवीन शंटेड गैल्वेनोमीटर एंड द एमीटर इज स्ट्रेट लाइन. द गैल्वेनोमीटर इज अ डिवाइस यूज्ड टू डिटेक्ट फीबल इलेक्ट्रिक करंट्स इन अ सर्किट. इट कंसिस्ट्स ऑफ अ कॉइल सस्पेंडेड बिटवीन द पोल्स ऑफ अ पावरफुल मैग्नेट. As current passes through the coil, it deflects. It can be detected from the deflection on galvanometer needle. The deflection is proportional to the current passed through it. The galvanometer coil has a resistance of about 100 ohm. The current required to produce a deflection of one division in the scale of galvanometer is known as the figure of merit of the galvanometer. Here, we use the half deflection method to determine the resistance of a galvanometer and then its figure of merit. Materials required: galvanometer, battery eliminator, two resistance boxes of values 5000 ohm and 500 ohm, two one-way keys. Principle: when a galvanometer is connected in series with a cell via a resistance box of high resistance, the current flowing through the circuit I is equal to E divided by R plus G, where E is the EMF of the cell, R is the resistance from the resistance box, G is galvanometer resistance for current I. The current flowing through the galvanometer is proportional to the deflection in it. I is proportional to theta, or I is equal to k theta. Theta is galvanometer deflection for current I. K is figure of merit of the galvanometer. When a shunt resistance S is introduced parallel to the galvanometer, the current flowing through the circuit is I prime is equal to E divided by R plus GS by G plus S. If I is adjusted so as to reduce the galvanometer detection to half, I prime is equal to K into theta by 2. Then the resistance of the galvanometer can be calculated by using the relation G is equal to RS divided by R minus S. When current I produces a deflection theta in the galvanometer, then its figure of merit is calculated as K is equal to E divided by R plus G into theta. Procedure: to find the resistance of the galvanometer, arrange the components on a table and connect them as per the connection diagram. The positive end of the cell is connected to the high resistance box R, and its negative end is connected with one end of the galvanometer via key K1. The other end of the galvanometer is connected to the high resistance box. A shunt resistance S is connected in parallel with the galvanometer through key K2. After the connections, introduce a high resistance in the resistance box R and insert the key K1. Adjust the value of R so that the deflection in galvanometer is maximum. Note the deflection as theta. Now,
insert the key K2 also without changing the resistance R. Take out a small resistance from the resistance box S. Adjust the value of S so that the galvanometer deflection reduces to exactly half the value obtained without shunt, that is theta by 2. Note the value of shunt resistance S. We can repeat the experiment by changing the value of high resistance R, and in each case note the shunt resistance needed for half deflection. The resistance of the galvanometer can be calculated each time by using the relation G is equal to RS by R minus S. To find the figure of merit of the given galvanometer of resistance G, construct the circuit as per the connection diagram. Insert the key and take out a high resistance from the resistance box. Note the deflection theta in the galvanometer for the resistance R. Repeat the experiment for different values of R and note the corresponding deflection in galvanometer. The figure of merit of the given galvanometer can be calculated each time from the relation K is equal to E divided by R plus G in. ये हमने सर्किट बनाया है बाई हाफ डिफ्लेक्शन मेथड का. ये बैटरी है हमारी, ये हमारा K1 की है, ये हमारा रेजिस्टेंस बॉक्स V1 है, उसके बाद ये हमने गैल्वेनोमीटर G लगाया है और ये हमारा रेजिस्टेंस बॉक्स K2 है और ये हमारा रेजिस्टेंस बॉक्स ले लिया है RV2. तो सबसे पहले हम इसको निकालेंगे. ये हमने बैटरी ली है और ये हमने की ली है. सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम करंट प्रोड्यूस करेंगे. तो सबसे पहले हम यहाँ पर की प्रेस करेंगे. जैसे ही हम की प्रेस करेंगे तो हमारा जो गैल्वेनोमीटर है ये क्या करेगा, हमारा मैक्सिमम डिफ्लेक्शन देगा. अब हम आईजी निकालेंगे तो आईजी इक्वल टू हो जाएगा हमारा ई अपॉन आर प्लस जी, क्योंकि हमने यहाँ से हमने की लगाई और की लगाने के बाद जो हमारा वेस्टर्न गैल्वेनोमीटर है ये क्या करेगा, आपका फुल डिफ्लेक्शन देगा. जब ये फुल डिफ्लेक्शन, देखिए फुल डिफ्लेक्शन दे रहा है. जब ये फुल डिफ्लेक्शन देगा फिर यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम मैक्सिमम रेजिस्टेंस निकालेंगे. जैसे हमने यहाँ पर 2000, यहाँ पर 3000 और यहाँ पर 5000, तो ये 3500 का हमने क्या निकाल दिया, रेजिस्टेंस बॉक्स निकाल दिया है. तो रेजिस्टेंस बॉक्स जैसे हमने निकाल रहे हैं तो जो ये गैल्वेनोमीटर है इसका जो डिफ्लेक्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आपका जीरो हो जाएगा. अब दूसरा बात, जो हमारा जो दूसरा वाला वन वे की है, यहाँ पर हमने यहाँ पर की लगाई. की लगाने के बाद हम क्या करेंगे, जब हमारा जो गैल्वेनोमीटर है वो कहाँ पर आ गया, आपका जीरो में आ गया, उसका जो डिफ्लेक्शन है वो जीरो में आ गया. तो हमने क्या करेंगे, यहाँ से स्मॉल रेजिस्टेंस निकालेंगे. जब हम स्मॉल रेजिस्टेंस निकालेंगे तो इसका डिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा, आपका हाफ हो जाएगा. यानी जब पहले गैल्वेनोमीटर 30 में डिफ्लेक्शन कर रहा था, अब वो कितने में आ जाएगा, आपका 30 में आ जाएगा. जब ये जैसे गैल्वेनोमीटर का जो डिफ्लेक्शन आ गया वो जी जो हो गया हमारा 50 आ गया, तो हमने यहाँ से क्या निकालेंगे, अब आईजी निकालेंगे. तो आईजी इक्वल टू हो जाएगा हमारा ई अपॉन आर प्लस जी, और जो E है हमारा, E की जो वैल्यू है वो है आपकी 2 वोल्ट, और R जो है वो है आपका 3700 ओम, और G है आपका 50 ओम. तब हम यहाँ से क्या निकाल देंगे, IG निकाल देंगे. और IG की जो वैल्यू है, IG की जो हमने IG को सॉल्व किया तो IG की वैल्यू आई आपकी 0.533. अब हमको निकालना है संट. दिस इज द हमको निकालना है लेंथ ऑफ द वायर, और यहाँ पर जो आपका लेंथ ऑफ द वायर है वो कौन सा है, आपका कॉन्स्टेंटन वायर है. तो कॉन्स्टेंटन वायर के लिए हमको जो नोन है, द लेंथ पर यूनिट रेजिस्टेंस ऑफ अ वायर, यहाँ पर हम कॉन्स्टेंटन वायर का यूज कर रहे हैं, और उसकी जो लेंथ है वो आपकी नोन है, वो आपको दिया है 20 सेंटीमीटर पर ओम.
अब यहाँ से हम क्या निकालेंगे, संट रेजिस्टेंस निकालेंगे, तो संट रेजिस्टेंस जो हो जाएगा आई जी इंटू जी अपॉन आई माइनस आई जी। आई जी आपको दिया है 0.533 और जो जी है जी आपको दिया है 50। अभी हमने निकाला था जी की वैल्यू है आपकी 50। आई जो है हमको, जो हम वेस्टर्न गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो वो वाली रेंज है हमारी आई, वो दिया है आपको 150। तो 150 माइनस, जब इसको हमने सॉल्व किया तो हमारा आ गया संट, एस की वैल्यू आ गई आपकी 0.71178 ओम। एंड दिस इज द संट ऑफ द वायर, तो संट ऑफ द वायर की जो वैल्यू है वो है आपकी 0.71178। अब उसके बाद हमको जो ये दिया है, ये वायर है आपका कॉन्स्टेंटन वायर, तो उस कॉन्स्टेंटन वायर के थ्रू हम क्या निकालेंगे, लेंथ ऑफ द वायर। यहां से निकालोगे आप द लेंथ ऑफ द संट वायर, और जो लेंथ ऑफ द संट वायर, जो हमको वायर दिया है वो वायर दिया है कॉन्स्टेंटन, कॉन्स्टेंटन एक वायर होता है, उसका वायर की लेंथ दी है 20 सेंटीमीटर पर ओम, वो तो हमारा हो जाएगा इनटू संट से, उसके संट रेजिस्टेंस से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी क्या आ जाएगा, लेंथ ऑफ द वायर। अब हमने सबसे पहले आई जी, यानी हाफ डिफ्लेक्शन मेथड के सबसे पहले हमने आई जी निकाला, आई जी के बाद फिर हमने एस संट निकाला, और संट के बाद हमने क्या निकाल दिया, लेंथ ऑफ द संट वायर, और लेंथ ऑफ द संट वायर कितना आ गया आपका 3.56। अब यह है आपका कैलिब्रेशन ऑफ अ कन्वर्टेड गैल्वेनोमीटर, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर रियोस्टेट दिया है, रियोस्टेट के बाद फिर हमने एक बैटरी में जोड़ा है, फिर इसको हमने एक की में कनेक्ट किया है, की में कनेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पर एक एमीटर लिया है, एमीटर के बाद हमने गैल्वेनोमीटर लिया है, और गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में हमने क्या लिया है, संट लिया है, एंड अगेन गैल्वेनोमीटर को हमने, तो हमने सबसे पहले हम सर्किट जोड़ रहे हैं, सबसे पहले हम रियोस्टेट को कहाँ जोड़ेंगे, आप बैटरी में जोड़ेंगे, नेगेटिव टर्मिनल को आपने जोड़ दिया की में, उसके बाद जो हमारा की है ये कहां जुड़ेगा, हमारा एमिटर में, ये की को हमने कहां, वन वे जो की है उसका कनेक्शन कहां कर दिया, एमिटर में कर दिया, इसका कनेक्शन फिर हम कहां करेंगे, गैल्वेनोमीटर में देंगे। और इसके इसके पैरेलल में हम क्या लगाएंगे, संट रेजिस्टेंस लगाएंगे। और जो गैल्वेनोमीटर का जो दूसरा टर्मिनल है वो कहां जुड़ जाएगा आपका, अगेन रियोस्टेट में जुड़ जाएगा। और संट के पैरेलल में क्या जोड़ेंगे, और गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में हम क्या जोड़ देंगे, संट। देखिए जब हमने की लगाई, जब हमने यहाँ से की लगाई और जब हमने रियोस्टेट की वैल्यू कम या ज्यादा करी, तो हमारा जो गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन होगा, जो गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन और एमीटर का डिफ्लेक्शन क्या होगा, हमारा इंक्रीज होगा। तो ये यहाँ पर है रीडिंग ऑफ संटेड गैल्वेनोमीटर, रीडिंग ऑफ संटेड गैल्वेनोमीटर आपको ये दिया हुआ है, फिर इसके रिस्पेक्ट में आप किसकी रीडिंग निकालोगे, एमीटर की रीडिंग निकालोगे। अब इसका लिस्ट काउंट जो होगा हमारा टोटल, इसमें जो डिफ्लेक्शन है वो 30 डिफ्लेक्शन है, 30 डिफ्लेक्शन
क्वेश्चन है यानी, और जो हम वेस्टर्न गैल्वेनोमीटर को किसमें चेंज कर रहे हैं, एमीटर में चेंज कर, तो यानी आपको दिया है 30 डिवीजन इक्वल टू 150 मिली एम्पीयर, तो 1 डिवीजन इक्वल टू हो जाएगा 150 मिली एम्पीयर अपॉन 5 मिली एम्पीयर आ जाएगा। और ऐसे ही यहाँ पर जो जो हमारा एमीटर दिया है इसमें 10 डिवीजन इक्वल टू 50 मिली एम्पीयर है, तो 1 डिवीजन भी कितना आ जाएगा आपका 1 मिली एम्पीयर आ जाएगा। अब यहाँ से जब हम रियोस्टेट को बढ़ाएंगे तो यहाँ पर ये नंबर ऑफ डिवीजन क्या होंगे आपके, इंक्रीज होंगे। जब ये नंबर ऑफ डिवीजन आपके इंक्रीज होंगे तो आप क्या क्या नोट करोगे, एमिटर की रीडिंग नोट करोगे। और गैल्वेनोमीटर की वैल्यू और एमीटर की वैल्यू भी क्या करेंगे हम नोट करते रहेंगे। जब हम यहाँ से रीडिंग लेंगे तो जो हमारी जो यहाँ पर जो रीडिंग ऑफ सेंटेड गैल्वेनोमीटर है, जब हमने इसको 2 डिवीजन दिया तो हमारी जो करंट आई वो करंट आई हमारी 5 डिवीजन, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा हमारा 20, ये जो 4 डिवीजन आ जाएगा तो 4 5 कितना हो जाएगा हमारा 20। अब जैसे यहाँ से हम डिवीजन बढ़ाते रहेंगे, जैसे हमने इसके बाद स्क्वायर हो गया, आप 4 डिवीजन करोगे, जब हमारा ये 4 डिवीजन आया तो 4 डिवीजन आने के बाद जो वैल्यू हो जाएगी आई की वो हो जाएगी 20 और एमिटर रीडिंग यहाँ पर आ रही है हमारी 30। उसके बाद जब हमने इसको 60 डिवीजन करा, जब हमने इसको 60 डिवीजन में दिया तो हमारी एमिटर रीडिंग आ जाएगी हमारी यहाँ से 35, और जब हम यहाँ से करंट बढ़ाएंगे यहाँ से 40 करेंगे तो हमारी एमिटर रीडिंग आ जाएगी 60। फिर यहाँ से जब हम एरर लेंगे तो एरर जो हो जाएगा हमारा आईडीएस माइनस आई, तो ये हो जाएगा हमारा दिस इज 10, ये हो जाएगा 10, ये हो जाएगा 15 और ये हो जाएगा 20। देन वी प्लॉट द ग्राफ between shunted galvanometer and emitter I dash, then we plot the graph between straight line I dash and I, we plot the graph between straight line, and this straight line means that the western galvanometer is converted into an emitter of a range between 0 to 150 mA.